मैं अश्विन ठाकुर SLPS का डिस्ट्रीब्यूटर आज आपके सामने एक ऐसा प्रोडक्ट जो हमारी सेहत के लिए ज़रूरी है, उस प्रोडक्ट का नाम है कपडॉग सिरप। क्या आपको या आपके परिवार में किसी को बार बार खांसी, गले में खराश या बलगम की समस्या हो रही है? बदलते मौसम और बढ़ते प्रदूषण की वजह से यह समस्या आम होती जा रही है, लेकिन अब चिंता की कोई बात नहीं है। पेश है AWL कपडॉग सिरप, जो 100% हर्बल और आयुर्वेदिक फॉर्मूला है। यह खांसी से तुरंत राहत देता है और आपकी प्रतिरोधक क्षमता को भी बढ़ाता है। AWL कपडॉग सिरप के फायदे क्या हैं? सूखी और बलगमी खांसी में असरदार, गले की खराश और सूजन को कम करे, फेफड़ों को साफ करे और सांस लेने में आराम दे। 100% आयुर्वेदिक, बिना किसी साइड इफेक्ट के। AWL कपडॉग सिरप के प्रमुख घटक क्या हैं? मुलेठी, तुलसी, अदरक, हनी। मुलेठी जो गले की खराश दूर करता है, तुलसी रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है, अदरक संक्रमण से लड़ने में मदद करता है, हनी गले को कोमलता प्रदान करता है। कैसे करें इस्तेमाल? इस सिरप को सही तरीके से लेने से आपको जल्दी राहत मिलेगी। बड़ों के लिए दिन में 2-3 बार और बच्चों के लिए दिन में 2 बार 1 चम्मच। डॉक्टर की सलाह के अनुसार खुराक लें। बाज़ार में कई तरह के सिरप उपलब्ध है, लेकिन AWL कपडॉग सिरप खास है क्योंकि यह पूरी तरह से आयुर्वेदिक है, किसी भी केमिकल या नशीले पदार्थ से मुक्त है, बच्चों और बड़ों दोनों के लिए सुरक्षित है।